वन ICU वेंटिलेटर, ये ड्रैब अप्रूव्ड है। इसके अंदर हमारे पास 7 मोड्स हैं, जिसमें 5 इन्वेसिव हैं, 2 नॉन इन्वेसिव। आप देख सकते हैं कि इन्वेसिव में हमारे पास 5 मोड्स हैं, नॉन इन्वेसिव में 2 मोड्स हैं। आप किसी भी मोड के ऊपर क्लिक करोगे वो आपको पैरामीटर की स्क्रीन शो करेगा। यहाँ पे आप पैरामीटर्स को एडजस्ट कर सकते हैं। सेव करने के बाद ये आपको मेन स्क्रीन पे लेके चला जाएगा। यहाँ पे आप इनको कैलकुलेटेड पैरामीटर्स शो करेंगे, लाइव पैरामीटर्स आते हैं। एट द टॉप हमारे पास अलार्म बार बटन है जो कि अप टू 1000 ऑफ अलार्म्स को सेव करता है। एंड फॉर सेफ्टी पर्पस हमारे पास इसमें रोटरी नॉब है, जो कि अगर स्क्रीन 30 सेकंड के लिए लॉक हो जाती है तो वो अनलॉक आप इसके थ्रू कर सकते हैं। इसकी सबसे इम्पोर्टेंट बात यह है कि सिर्फ 20% जो पार्ट है वो इंपोर्ट किया गया, जिसकी वजह से इसकी प्राइस जो है वो काफ़ी कम हो गई है। एक आम वेंटिलेटर जैसा पाकिस्तान में आ रहा है वो 1 करोड़ 20 लाख 1 करोड़ का तकरीबन आ रहा है रुपयों का, और ये जो वेंटिलेटर है ये सिर्फ 30 लाख से 32 लाख के बीच के में ये पाकिस्तान में अवेलेबल होगा। इसका जो लीड टाइम है वो हमारा ये होता है कि हमारा इसका 14 डेज़ का ट्रायल होता है, अपना इंड्योरेंस होता है इंटरनली, और 20 डेज़ का इसका टेस्टिंग होती है। जो 20 डेज़ की टेस्टिंग होती है वो एक्सटेंसिव टेस्टिंग होती है, ताकि जब ये हॉस्पिटल जाए तो जो हम इसकी लाइफ कहते हैं वो ये डिलीवर कर सके वहाँ पर। ये पाकिस्तान में पहली बार बनाया जा रहा है ICU वेंटिलेटर, यानी लोकली यहीं पे सारी चीज़ें इसके जो पार्ट्स हैं 80% यहीं पे हमने मैन्युफैक्चर किए हैं, बाकी कुछ पार्ट्स हमने इसके इंपोर्ट किए हैं। और यह कंपेटेबल है ये तमाम मोड्स के साथ जो आजकल जितने भी ICU वेंटिलेटर के अंदर यूज़ हो रहे हैं, तमाम मोड्स इसके अंदर भी मौजूद हैं। इन्वेसिव, नॉन इन्वेसिव सारे मोड्स इसके अंदर हैं।